ये अकेले ही मस्त रहती है। और को रहना भी चाहिए, किसी की परवाह नहीं करनी चाहिए, अकेले ही मस्त रहना चाहिए। तब फिर कभी अकेली नहीं पड़ेगी ये, इसको कभी किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये अपने आप के साथ खेल के खुश रहेगी तो नहीं ज़रूरत है किसी की। वैसे भी कौन किसका होता है, कोई नहीं होता किसी का। तुम खुद की मदद खुद कर सकते हो, कोई तुम्हारी मदद नहीं करता।